أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما طلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى والليل إذا سجى سوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث آمنت بالله صدق الله العظيم اسائے خاصان رسول وقت دعا ہے امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے وہ دین جو بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے نعت رسول مقبول کی سعادت حاصل کر رہی ہیں منہاج یونیورسٹی سے مہجبین افسر تصور غریب
وقت تصور میں اور نظروں کو جھکائے ہوئے خاموش گزر جا نظروں کو جھکائے ہوئے خاموش گزر جا کہ بیتاب نگاہی بھی یہاں بے ادبی ہے ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی Next, but most important session of this whole workshop. In your big round of applause, I welcome CEO of Amana Institute of Islamic Economics and Finance, Mr. Mohammed Ishfaq from Germany. Please have a big round of applause. Good afternoon, ladies and gentlemen. I'm really very delighted to be here at Minhaj University in Lahore. I have been aspiring to be here since many years, but this is the first time opportunity I had to be visiting and talking to you. The topic of my presentation is Islamic economics and finance research. Very shortly, it will take some time. I have five parts of my presentation. The first part of my presentation is to just give a short overview what is Islamic banking and finance, because it might be possible that some of you are new in this industry, or some of you are students and not familiar with the basics of Islamic banking and finance. Then I will be talking about very briefly about research, so because I have heard that there are many PhD students, so it is important to understand what is research. But I'm not going in deep in the research areas, because this is you will learn during your PhD. And the most important part will be starting afterwards. I will be talking about research areas in Islamic finance. So, especially for the potential researchers and for the postdoctorate applicants, what areas you may explore in the area of Islamic banking and finance. Then, the most important area is what are the scholarship opportunities available, not only in Pakistan, abroad. I will be sharing my personal experience of having an international scholarship in the area of Islamic banking and finance, and how you can find different ways and you can apply for the scholarship. And at the end, we will be talking about after doing all, if you do your research, you spend 3-4 years for your PhD or a couple of years for your master programs, what are the job prospects? Because this is also one of the ultimate goal of everyone, how you can contribute to the society. So we will be looking at how you can engage in Islamic banking and finance industry. Now, might be you're thinking, why I'm qualified to conduct such an international workshop, and what is my qualification? I have been active in Islamic banking and finance industry since last 10 years. I have written internationally over 15 research papers, articles in the area of Islamic banking and finance. I call it Islamic ecosystem because it covers different segments. It covers also Islamic banking, asset management, takaful. Do you know what is takaful? Islamic insurance.
And it also includes the Islamic lifestyle. The lifestyle living in the way of, in a halal way, which is, we call it global halal industry. Then recently I have, with other colleagues, we have co-edited a book named Islamic Banking and Finance Ethics. The objective of this book was to see what is the relationship of finance and ethics and Islamic banking. That book was published in Germany, in English and German. I have also successfully submitted almost 1 year ago my PhD in Islamic banking and finance, and now I'm just waiting to write the name doctor in front of me, which has always motivated me to work and to strive day and night. So that was my short introduction. And now let's start, because we are waiting for the PowerPoint, but I will go without PowerPoint. What is Islamic finance and economics? I have been informed to speak Urdu as well, so it is just of my Urdu language. Okay, so what is Islamic banking and finance? Islamic bankari kya hai? So just anyone can answer in a very simple, brief way. I know you know already what is Islamic banking and finance. So this is only a way of interaction with the participants, and I'm also waiting for the PowerPoint. So this is just to interact. It is not to test your knowledge. You are already well aware of it. So any idea what is Islamic banking and finance from the ladies' side? Islamic banking is a component of Islamic economic system. So main discipline, or you can say main subject, is the Islamic economics. And as we already know that Islamic economic system, or Islam, is a comprehensive set of rules, a set of values, a set of a system which provides a complete code of life, which covers not only professional, social aspects, it also covers personal aspects, economical aspects. So Islamic banking is derived from Islamic economics. And these economic questions, or these economic theories, are based in Quran and Sunnah. बहुत सारे लोग ये सवाल पूछते हैं यूरोप के अंदर कि आप कहते हैं कि इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस आज से 40 साल पहले या 50 साल पहले जो एक ग्लोबल लेवल के ऊपर इसका जो इमर्जेंस हुई, ऐसा क्यों है? क्योंकि इस्लाम तो 1400 साल पहले वजूद के अंदर आया. तो मेरा उनको ये जवाब होता है कि जो रूल्स हैं इस्लामिक इकोनॉमिक्स के या इस्लामिक बैंकिंग के, वो ऑलरेडी एग्जिस्टेंट थे उस वक्त, और उस वक्त प्रैक्टिस भी किए जाते थे विद द पैसेज ऑफ टाइम. लेकिन क्योंकि जो मॉडर्न बैंकिंग है, इन द नेम जो आप आजकल हम लोग यूज़ करते हैं, ये 50 इयर्स अगो, 60 इयर्स अगो इवोल्व की है. उसके अंदर और भी रीजंस ये हैं कि जब हम लोग वेस्ट ने और यहाँ पर ब्रिटिश ने ऑक्यूपाई किया हुआ था मोस्ट ऑफ द मुस्लिम कंट्रीज, उन्होंने अपने रूल्स एंड रेगुलेशन को इंफ्लेट करने की कोशिश की, उन्होंने इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की. उसके बाद जब जो मुसलमान मोस्ट ऑफ जो मुसलमान रियासतें हैं वो आज़ाद हुई, तो उस वक्त उन्होंने दोबारा अपने जो सिस्टम था, जो इस्लामिक लॉ था, उसको रिवाइव करने की कोशिश की. तो दैट इज जो स्टोरी बिहाइंड इसके ये है. इसलिए इस्लामिक इकोनॉमिक्स को अंडरस्टैंड करना इंतहाई ज़रूरी है. अब मैं इस्लामिक इकोनॉमिक्स की डेफिनेशन में नहीं जाऊँगा. तो सिंपल वर्ड्स के अंदर जो इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस का जो सिस्टम है, इट इज़ बेस्ड ऑन कुरान और सुन्ना. इनका मिक्सचर जो है, जो रूल्स एंड रेगुलेशन हैं, वो यहाँ से डराइव किए जाते हैं. यहाँ से जब मैंने सवाल किया कि इस्लामिक बैंक कार्य क्या है, इंटरेस्ट फ्री और रिबा फ्री, क्या आप लोग जानते हैं कि किन किन मजाहब के अंदर जो रिबा है वो अलाउ नहीं है, वो प्रोहिबिटेड है? कौन से ऐसे मजाहब हैं? क्रिश्चियनिटी एक, इस्लाम दो. जो रिबा है, जो इंटरेस्ट है, वो हराम है. एनी हो, उन लोगों ने इसको क्यों छोड़ दिया, वो एक अलग बहस है. जब आपके साथ इनफॉर्मल टॉक का मौका मिलेगा तो डिस्कस किया जा सकता है कि क्यों वो इंटरेस्ट को उन्होंने अलाउ कर दिया स्लोली एंड ग्रेजुअली, किस तरह उनका चर्च जो सिस्टम है वो डिसमेंटल हुआ. तो दैट मीन्स कि जो इस्लामिक बैंकिंग का सिस्टम है, जो रिबा फ्री बैंकिंग है, ये इनका जो कॉन्सेप्ट है, इनके रूट्स हैं, वो ऑलरेडी बेस्ड थे दूसरे रिलीजन के अंदर ही. तो जो इस्लाम प्रेजेंट कर रहा है, ये एक सिलसिला है जो आगे है. जो मॉडर्न फॉर्म ऑफ इस्लामिक बैंकिंग है, वो 1960s के अंदर, जब 1940s के अंदर, फॉर एग्जांपल पाकिस्तान 1947 के अंदर आज़ाद हुआ, और बहुत सारे
स्टेट्स थी साउथ ईस्ट एशिया के अंदर या अफ्रीका के अंदर जो आज़ाद हुई, तो वहाँ पर जो मुसलमान फिलोसफर थे, देर आर नंबर ऑफ पीपल जिन्होंने इसके अंदर बड़ा प्रोएक्टिव रोल अदा किया, तो उसके लॉ को इवॉल्व होने के बाद 1960s के अंदर जो पहले एक या दो एक्सपेरिमेंट किए गए, फॉर एग्जांपल मिट ग्रामर इस्लाम का जो इस्लामिक बैंक था जो इजिप्ट के अंदर स्टैब्लिश किया गया 1963 के अंदर, मलेशिया के अंदर एक सिमिलर एक एक्सपेरिमेंट किया गया, तो वहाँ से वो बेस मॉडर्न इस्लामिक बैंकिंग की रूट कास्ट शुरू हुई। लेकिन जो मेजर ब्रेक थ्रू है इस्लामिक बैंकिंग को वो 1975 के अंदर मिला, जब जो इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक है वो एस्टेब्लिश किया गया, जब पहले इस्लामिक कॉन्फ्रेंस हुई उसके बाद इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक को एस्टेब्लिश किया गया, उसके बाद और डिफरेंट जो आज की फॉर्म प्रेजेंट फॉर्म के अंदर हमें डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट नज़र आ रहे हैं इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस के अंदर, वो एस्टेब्लिश किए गए। फॉर एग्जाम्पल इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज बोर्ड है वो 2002 के अंदर एस्टेब्लिश किया गया, जो इस्लामिक बैंक ऑफ ब्रिटेन लेटर ऑन एक मॉडर्न फॉर्म जो वेस्ट यूरोप के अंदर इस्लामिक बैंकिंग 2004 के अंदर इवॉल्व हुई या पेनिट्रेट किया गया। और जैसा कि आप जानते हैं, जस्ट एक ग्लोबल ओवरव्यू के लिए आपके लिए इंफॉर्मेशन, कि वेस्टर्न यूरोप के अंदर या ओवरऑल यूरोप के अंदर अगर देखा जाए तो यूके इज द फाइनेंशियल हब ऑफ इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस। जो इस्लामिक बैंकिंग है वो यूके से पेनिट्रेट होके जर्मनी के अंदर, फ्रांस या इटली है, इन कंट्रीज के अंदर वो पेनिट्रेट कर रही है। और रिसेंटली एक 2015 के अंदर, मार्च 2015 के अंदर एक हिस्टोरिकल डेवलपमेंट हुई कि जर्मनी के अंदर जहाँ पर मैं रहता हूँ वहाँ पर जो पहला कंप्लीट इस्लामिक बैंक एस्टेब्लिश किया गया। आप इसकी सिग्निफिकेंस शायद आप लोग ना अंडरस्टैंड कर सकें पूरी तरह, लेकिन आप ये इमेजिन करें कि जहाँ पर सिर्फ 6 मिलियन मुस्लिम रहते हों, टोटल पॉपुलेशन 82 मिलियन, और वहाँ पर सिर्फ 6 मिलियन मुसलमान हों, और उनके अंदर से एक आपको एस्टेब्लिश है कि फुल फ्लेज इस्लामिक बैंक लाइक मदान बैंक हो या बैंक इस्लामी हो, वो एस्टेब्लिश किया जाए, तो उसके आगे जो इम्प्लीकेशंस हैं उस सोसाइटी के लिए क्या हो सकते हैं। कुछ वहाँ पर ओपोजिशन भी हुई कि क्यों ज़रूरी है इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस यहाँ पर होना। एनी हो, ये तो आपको एक जो टाइम लाइन थी इसकी एवोल्यूशन के लिए। जस्ट आपकी एक और इन्फॉर्मेशन के लिए, जो ट्रियास्टे इटली के अंदर एक शहर है, वहाँ पर जब इस्लाम इवोल्व हुआ तो उस वक्त जो मुदारबा कॉन्ट्रैक्ट था वो ट्रियास्टे स्टॉक एक्सचेंज के अंदर उसको बकायदा एग्जीक्यूट किया जाता था। जस्ट आपके लिए एक हिस्ट्री का, आपके लिए इस्लामिक सिविलाइजेशन का, आपके लिए नॉलेज के लिए, ये शहर मैंने भी विजिट किया हुआ है। यहाँ पर जो डॉक्टर अब्दुल सलाम हैं वहाँ पर उनका सेंटर भी है, और उस वक्त जो गोल्डन एज ऑफ इस्लामिक सिविलाइजेशन कहलाती है वहाँ पर इस चीज़ को एग्जीक्यूट किया जाता था, इस कॉन्ट्रैक्ट को एग्जीक्यूट किया जाता था। लेकिन अगर हम लोग इवेल्युएशन या उसके जो स्टेप बाय स्टेप इस्लामिक बैंकिंग को ओवरऑल एक ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट के अंदर इवेल्युएट करें कि इसकी मॉडर्न फॉर्म की बेसिस क्या थी, तो हम लोग इसको एक्सटेंड थोड़ा सा पीछे और कर सकते हैं। हम लोग 1890s के अंदर जा सकते हैं, जब बार्कलेज बैंक ने कायरो के अंदर इजिप्ट के अंदर अपनी पहली ब्रांच ओपन की, तो वहाँ पर जो उलमा थे उन्होंने जब देखा कि यहाँ पर सूद का कारोबार हो रहा है तो उन्होंने उसको अपोज किया कि जो इस्लामिक बैंकारी जो बैंकारी अभी हो रही है, तो जब उलमा ने कहा कि जी आपने बार्कलेज बैंक यहाँ पर ओपन किया है और ये जो बेस्ड कर रहा है सूद के ऊपर, तो हम लोग इसको नहीं एक्सेप्ट करते, इसको अपोज करते हैं। विद द पैसेज ऑफ टाइम ये जो मैसेज है ये सब कॉन्टिनेंट के अंदर भी फ्लोट हुआ, तो ये कह लें कि 1900s से लेकर 1930s तक एक मुसलमानों के अंदर स्पेशली जो स्कॉलर थे उनके अंदर एक ये माइंड बना, उनके अंदर एक सोच डेवलप हुई अगेंस्ट द रिबा। फिर हम लोग 1950s के अंदर, जैसा कि मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि बहुत सारे मुसलमान रियासतें हैं वो आज़ाद हुई, उन्होंने इसके ऊपर जो स्कॉलर थे उन्होंने इसके ऊपर काम किया, ये तो इसका एक हिस्टोरिकल लिंक था। अब अगर हम लोग बात करें इस्लामिक बैंकिंग की ओवरऑल एक ग्लोबल ओवरव्यू की कि इस्लामिक बैंकिंग कहाँ कहाँ पर आज है, अगर हम लोग ईस्ट की तरफ देखें तो हमारे पास मलेशिया है विच इज़ द मोस्ट इनोवेटिव और जिसके अंदर वो इनोवेशन नई से नई इनोवेशन करते हैं। अगर हम वेस्ट की तरफ देखें तो उसके अंदर हमारे पास यूके है, और दरमियान के अंदर हम लोग देखें तो मिडल ईस्ट के अंदर बहुत सारे ममालिक हैं जिन्होंने इसके ऊपर काम किया है, जिस तरह यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, बहरीन है, कतर है, और कुवैत हैं, सऊदी अरेबिया है, नो डाउट कि जहाँ से इस्लामिक कॉन्फ्रेंस जो 1975 में की गई और उसके बाद किंग अब्दुल अजीज यूनिवर्सिटी के अंदर इस्लामिक इकोनॉमिक इंस्टीट्यूट एस्टेब्लिश किया गया जिसने एक बड़ा इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया। लेकिन अगर
मलेशिया की तरफ देखा जाए तो इन्होंने एक प्रोफेशनल तरीके के साथ बैंकिंग सेक्टर के साथ और जो दूसरी अलाइड सर्विसेज हैं वो ऑफर की और एक जो लीडर ऑफ इस्लामिक फाइनेंशियल सर्विसेज का बना। अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो अभी आप लोग जानते हैं, जस्ट एक क्वेश्चन है कि पाकिस्तान में इस्लामिक बैंकिंग के जो एसेट्स हैं उनकी जो या जो इस्लामिक बैंकिंग का शेयर है ओवरऑल बैंकिंग इंडस्ट्री के अंदर कितना है, जस्ट एक कोई गेस कर लें आप लोग। नहीं, 1% से बहुत ज़्यादा आगे जा चुके हैं। 10%, तो आप काफ़ी क्लोज हैं। ये अप्रोक्सीमेटली आज से एक साल पहले 11% था, तो अप्रोक्सीमेटली 12% जो इस्लामिक बैंकिंग एसेट्स हैं जिसके अंदर हमारे 5 या 6 जो फुल फ्लेज इस्लामिक बैंक्स हैं जिसके अंदर इस्लामिक बैंकिंग विंडोज़ हैं जो स्टैंड अलोन इस्लामिक बैंक्स हैं उनको अगर बढ़ा दिया जाए तो 11 से 12% ओवरऑल एसेट्स का बनता है। और रिसेंटली स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने एक इनिशिएटिव लिया है कि हम लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा इसको 2018 तक अप टू 20% इसको शेयर लेके जाएंगे, इसके अंदर ज़्यादा इनोवेशन की जाएगी। और उसी हवाले से पाकिस्तान के अंदर 3 यूनिवर्सिटीज़ और शहरों के अंदर सेंटर ऑफ एक्सेलेंस एस्टेब्लिश किए गए हैं। क्या आप लोग जानते हैं कि किन किन यूनिवर्सिटीज़ के अंदर वो सेंटर ऑफ एक्सेलेंस बनाए गए हैं? लम्स के अंदर पेशावर यूनिवर्सिटी, IBA कराची। तो ये 3 यूनिवर्सिटीज़ हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, इन शहरों के अंदर सेंटर ऑफ एक्सेलेंस बनाए गए। उनका मकसद ये है कि जो फोस्टर है, रिसर्च है और डेवलपमेंट है उसको फोस्टर किया जाए। बाकी मेरी प्रेजेंटेशन के 4 और हिस्से हैं जिसके अंदर जो नेक्स्ट हिस्सा है वो हम लोग बात करेंगे बेसिक्स ऑफ रिसर्च के हवाले से कि रिसर्च क्या है, क्योंकि मुझे बताया गया कि यहाँ पर काफ़ी रिसर्च के स्टूडेंट्स हैं और कोलीग्स हैं जो जानना चाहते हैं कि इस्लामिक बैंकिंग के हवाले से कौन कौन से वो रिसर्च एरियाज हैं जिनके अंदर वो अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। बेसिकली अगर देखा जाए तो रिसर्च किस लिए की जाती है, लेट्स आस्क अनदर क्वेश्चन। आई एम स्टिल ट्राइंग कि मैं कनेक्ट हो जाऊँ और मैं थोड़ा सा टाइम इन्वेस्ट कर लूँ इसके साथ कि रिसर्च हम लोग क्या क्यों करते हैं जी। सॉरी, आपकी आवाज़ क्लियर नहीं आ रही। जी, इसका मतलब है, थैंक यू सो मच, इसका मतलब है कि सोल्यूशन को फाइंड करने के लिए। जी, साइंटिफिक मेथड को यूज़ करते हुए, थैंक यू सो मच, आपने कम्प्रीहेंसिव उसकी तारीफ बताई कि जो एक साइंटिफिक मेथड को यूज़ करते हुए जो नई चीज़ें हैं उसका सोल्यूशन फाइंड किया जाए। बेसिकली हम लोग पहला उसका है, जैसे कि कुलीग ने यहाँ पर बताया कि न्यू सोल्यूशन फाइंड करने हैं, फिर हमारे पास कुछ क्वेश्चंस होते हैं जिनको हम लोग अप्रूव करते हैं या डिसअप्रूव करते हैं, जिसको स्टैटिस्टिक्स में हम लोग हाइपोथेसिस कहते हैं, राइट। उसके बाद हम लोग जो लिटरेचर है उसको कंट्रीब्यूट करते हैं कि लिटरेचर क्या है, उसके अंदर एग्जिस्टिंग लिटरेचर कितना डेवलप हो चुका है, उसके अंदर क्या क्या हम लोग अपनी तरफ से ऐड कर सकते हैं ताकि जो दूसरे लोग हैं वो उससे बेनिफिट हासिल कर सकें। कितनी रिसर्च की मेन टाइप्स हैं और देयर आर हाउ मेनी टाइप्स ऑफ रिसर्चेस, आप उसको कैटेगराइज कर सकते हैं 2 टाइप्स। ओके, उसके बाद थैंक यू सो मच, जो मेन टाइप्स हैं रिसर्च की वो 3 हैं जो एक नई टाइप में इवोल्व हुआ उसके अंदर। पहली है क्वांटिटेटिव है, दूसरी है क्वालिटेटिव और तीसरी मिक्स्ड मेथड स्टडी जिसको कहा जाता है, विच इज़ अ कम्बिनेशन ऑफ क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव। इसके हवाले से हम लोग बात करेंगे। उसके अंदर जो क्वांटिटेटिव रिसर्च के डिफरेंट आगे मेथड हैं उनको कैसे किया जा सकता है, जिसके अंदर सर्वेज है, क्वेश्चनेयर है, उसके अंदर हम लोग स्टैटिस्टिकल डिफरेंट टेक्निक्स को यूज़ करते हैं, रिग्रेशन एनालिसिस है, कोरिलेशन है और मल्टीवेरिएट स्टैटिस्टिक्स हैं। ये मैं जस्ट आपको बता रहा हूँ, मैं आपको ये पढ़ा नहीं रहा, ये आप लोग अपनी क्लासेस के अंदर पढ़ेंगे या आर भी आपने पढ़ चुका है। जस्ट मैं आपको एक आपका फ्रेम ऑफ माइंड बनाने के लिए, ताकि मैंने अगला आपको स्टेप पे लेके जाना है कि रिसर्च इस्लामिक फाइनेंस के अंदर रिसर्च के कौन कौन से अनएक्सप्लोर्ड एरियाज हैं। जो दूसरी हमारे पास फॉर्म है वो क्वालिटेटिव की है। क्वालिटेटिव के अंदर क्या होता है कि हम लोग डीपर ऑब्जर्वेशन करते हैं, जो आंसर हम लोग क्वांटिटेटिव रिसर्च के जरिए नहीं फाइंड कर सकते या जो हम लोग फीलिंग से गेट लेना चाहते हैं अपने पार्टिसिपेंट से, हम लोग उसको लेने की कोशिश करते हैं, जिसके मुख्तलिफ तरीके भी यूज़ किए जा सकते हैं। फॉर एग्जांपल फोकस ग्रुप है, डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन है, इन डेप्थ इंटरव्यूज़ हैं,
पर्सनल इंटरव्यूज दिए जा सकते हैं, एक पार्टिसिपेशन का ग्रुप किए बनाया जा सकता है, उनके व्यू दिए जा सकते हैं कि आप इस क्वेश्चन के बारे में क्या कहते हैं, फिर आप उससे इन डेप्थ आप उससे बहस कर सकते हैं, उसको ओपन एंडेड भी हो सकता है, वो क्लोज एंड भी हो सकता है, ताकि आप डीपर फीलिंग्स ले लें। कुछ ऐसी सिचुएशन होती हैं जिसके अंदर जो आपके पार्टिसिपेंट्स होते हैं वो आपको न्यूमेरिकली नहीं आंसर दे सकते, तो इसलिए आप उसको क्वालिटेटिव को यूज़ कर लेते हैं। इसके अंदर जैसा कि मैंने भी आपको जिक्र किया है कि इनफॉर्मल कन्वर्सेशन भी आपकी आ जाती है, क्लोज्ड आ जाते हैं, फिक्स्ड आ जाते हैं, रिस्पॉन्सेज आ जाते हैं, इंटरव्यू के जनरल इंटरव्यू गाइड अप्रोच आ जाती है, ओपन एंडेड क्वेश्चंस हैं या क्लोज एंडेड क्वेश्चंस हैं, इसके अंदर ये चीज़ें आ जाती हैं। और जो लास्टली हमारी है जो मेजर टाइप है वो मिक्स मेथड है, जिसके अंदर हम दोनों को इंक्लूड कर लेते हैं। ये जो सिलेक्शन ऑफ मेथड है रिसर्च का, ये डिपेंड करता है कि आपका क्वेश्चनेयर का सेट क्या है या आप क्या चीज़ एक्सप्लोर करना चाहते हैं और आप कैसे उसको चाहते हैं, डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन कि क्या आपका क्वेश्चनेयर आप उसको ले लेते हैं। ये जो ओवरव्यू था रिसर्च के हवाले से, जस्ट रिसर्च के जो बेसिक्स थे वो बताना मेरा इस दूसरे पार्ट के अंदर मकसद था। अगर आपका कोई क्वेश्चन है, मैं ये चाहूँगा कि आप कुछ जनरल और जेनेरिक क्वेश्चन पूछें, क्योंकि अगर आप मुझे ये पूछेंगे कि स्टैटिस्टिक्स के अंदर हम लोग इन डेप्थ के अंदर जाएंगे, तो क्योंकि शॉर्ट ऑलरेडी मुझे ये बताया गया है कि ये प्रेजेंटेशन मैंने वन एंड हाफ आवर की बनाई हुई है, लेकिन मुझे ये बताया गया है कि मैंने 40 मिनट्स के अंदर कंक्लूड करना है। अभी टाइम कितना होगा? चलें जी, वो मुझे कह रहे हैं कि 10 मिनट्स मेरे पास और हैं, तो इसलिए मैं पावर पॉइंट के बगैर, क्योंकि आपको यहाँ से बहुत सारी चीज़ें जो मैं स्क्रीन के ऊपर मैं देख रहा हूँ, जो मैंने आपको प्रेजेंटेशन के लिए बनाई थी, उसी विदाउट आपको मैं वो डिस्प्ले किए मुझे मूव करना पड़ रहा है। तीसरा जो हमारा पार्ट है वो है रिसर्च एरिया इन इस्लामिक फाइनेंस, कि कौन कौन से ऐसे एरियाज हैं जिसके अंदर हम काम कर सकते हैं। उसके अंदर जो लेटेस्ट जो मैं समझता हूँ जिसके अंदर मैंने काम भी किया है, पहला एरिया मैंने रखा है इस्लामिक फाइनेंशियल मॉडल एंड इंस्ट्रूमेंट, कि जो इस्लामिक इंस्ट्रूमेंट्स हैं, मुशारका है, मुजारबा है, इजारा है, या आप कह लें कि जो पार्टिसिपेटरी मोड ऑफ फाइनेंसिंग है, मैं स्पेसिफिकली मुजारबा और मुशारका की बात कर रहा हूँ, इसको हम लोग लेके चलें और इसके बारे में रिसर्च करें कि आया कि इसकी एप्लीकेशन बैंकिंग एंड फाइनेंस इंडस्ट्री के अंदर या इस्लामिक फाइनेंशियल सर्विसेज इंडस्ट्री के अंदर क्या है। जब मैं PhD कर रहा था तो मेरा सुपरवाइजर मुझे कहता कि आपने, मैंने इवन दो कि वो मेरा रिसर्च क्वेश्चन नहीं था, मेरा वो पार्ट ऑफ माई PhD नहीं थी, इसलिए मैं आपको सुपरवाइजर की भी आपको इस बात से आपको उनकी पावर का अंदाज़ा हो जाएगा कि मेरे जो क्वेश्चन था वो डिफरेंट था। जब मैंने PhD अपनी फाइनल ड्राफ्ट सबमिट करने के लिए गया तो एक वहाँ पर मैंने टेबल क्रिएट किया हुआ था जो सेकेंडरी डेटा के ऊपर बेस करता था, जिसके अंदर था कि किन किन मुसलमान ममालिक के अंदर या नॉन मुसलमान ममालिक, जैसा कि UK है, उसके अंदर जो इस्लामिक इंस्ट्रूमेंट्स हैं और उसके इस्लामिक मोड्स ऑफ फाइनेंसिंग है उसका यूजेज कितना है। जब उसने वो टेबल देखा और मुझे कहता कि इसके अंदर मुशारका और मुजारबा इसका तो यूजेज बहुत कम है, तो मैंने कहा कि ओके देयर आर रीजंस उसके अंदर, और मेरा ये क्वेश्चनेयर का हिस्सा नहीं है, मेरा क्वेश्चनेयर तो नॉलेज एटीट्यूड एंड प्रेफरेंसेस ऑफ मुस्लिम्स लिविंग इन जर्मनी है, उसके बारे में मैंने बात करनी है। कहता कि जी आप इसके बारे में एक रिसर्च करके आएँ। मैंने कहा ठीक है, मुझे इसके लिए प्राइमरी डेटा कलेक्ट करना पड़ेगा। जब मैंने इसको एनालाइज करना शुरू किया तो मुझे एहसास हुआ कि एज सच अभी थोड़ा सा काम होना शुरू हो गया कि हमारे पास जो एक्चुअल यूसेज है इन इंस्ट्रूमेंट्स का, कि पाकिस्तान के अंदर कितना ये इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ किया जाता है एक साल के अंदर, मतलब जो बैंक फाइनेंसिंग करते हैं, या इंडोनेशिया के अंदर या बहरीन के अंदर, तो वो उसके लिए काफ़ी चैलेंजेस मुझे फेस करने पड़े। मुझे सेंट्रल बैंक्स को कॉल करना पड़ी, उनके साथ बात करना पड़ी, जो हमारा इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज बोर्ड है जो मलेशिया कुआलालंपुर के अंदर बेस्ड है, उन लोगों ने एक इनिशिएटिव लिया है 2-3 साल से कि वो मुसलमान ममालिक से एक डेटे को कलेक्ट करते हैं, उनको कंसोलिडेट करके प्रेजेंट करते हैं कि आया कि जो इस्लामिक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट का यूजेज कितना है। लेकिन वो जो डेटा वो आपको प्रोवाइड करते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, वो 2 साल पुराना होता है, दैट मीन्स कि वो अप टू डेट नहीं होता, वो कंसोलिडेशन के लिए टाइम लगता है। सेंट्रल बैंक डेटा पहले कंट्री का कंसोलिडेट करते हैं, फिर वो IFSB को देते हैं, फिर वो उसको डिस्प्ले किया जाता है। दैट मीन्स कि अगर आपने अभी ये रिसर्च करनी है कि 2016 के अंदर इस्लामिक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स को किन मुसलमान मुल्कों के अंदर कितना यूज़ किया गया, तो उसको फिर आपको खुद कैलकुलेट करना पड़ेगा। आपको सेंट्रल बैंक की वेबसाइट के ऊपर जाना पड़ेगा, वहाँ से आपको उनकी एनुअल रिपोर्ट्स डाउनलोड करना पड़ेगी। इस हवाले से मैं हमारे जो सेंट्रल बैंक है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, उसको अप्रिशिएट करूँगा कि
माशाल्लाह ये बहुत एक्टिव हैं और प्रोएक्टिव तरीके से जो जो मैं 2014 और 15 का डाटा फाइंड करना चाह रहा था तो वो डाटा मौजूद था, लेकिन कंपैरेटिवली अदर जो सेंट्रल बैंक्स हैं, अब मैं नाम नहीं लूँगा क्योंकि वहाँ पर भी कोलीग्स काम कर रहे हैं, कि उनका डाटा मौजूद नहीं था। फिर आपने उनको इंटरव्यू करके अपना टेलीफोन करके उनका इंटरव्यू लिए कि जी आपका क्या ऑब्जर्वेशन है। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट रिसर्च एरिया स्टिल अनएक्सप्लोर्ड है, इसके बारे में बात की जा सकती है कि वाई इस्लामिक बैंकिंग इज नॉट यूजिंग आर नॉट फुली यूजिंग पार्टिसिपेटरी मोड ऑफ फाइनेंसिंग, उसकी क्या क्या वजूहत हैं, इसको आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। फिर रिसेंटली आपने देखा होगा कि जो ट्रेंड है इस्लामिक फाइनेंशियल सर्विस इंडस्ट्री का वो रिस्क मैनेजमेंट की तरफ हुआ है, उसके अंदर लिक्विडिटी रिस्क है या और मुख्तलिफ रिस्क हैं वो इस्लामिक बैंक कैसे फेस कर सकते हैं, उसके हवाले से जो बाजल 3 है उसकी क्या इम्प्लीकेशन है बैंकिंग के हवाले से। अभी इसके ऊपर बहुत सारा काम नहीं हुआ, बासल 1 स्टैंडर्ड था, बासल 2 आया, उसके बाद बासल 3 का इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस के जो हमारे इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन हैं उसके हवाले से क्या चीज़ है। फिर इसको ऑलरेडी इसके हवाले से कुछ काम किया जा चुका है कि एफिशिएंसी और उसकी कंपैरेटिव परफॉर्मेंस को इवेल्यूएट करना बिटवीन कन्वेंशनल बैंक एंड इस्लामिक बैंक। जो और कुछ रिसर्च एरियाज हैं उसके अंदर ये है कि जो ममालिक हैं जिनके अंदर मुसलमान माइनॉरिटी के अंदर हैं, फॉर एग्जाम्पल सेंट्रल ईस्टर्न स्टेट्स हैं या हमारे साउथ ईस्टर्न यूरोप है या हमारा जो इमर्जिंग मार्केट्स हैं उसके हवाले से देखा जाए कि वहाँ पर जो मुसलमान हैं उनकी वायबिलिटी क्या है, आया कि वो इस्लामिक फाइनेंशियल सर्विस को लेना चाहते हैं या नहीं लेना चाहते, वहाँ पर एग्जिस्टिंग रेगुलेटरी फ्रेमवर्क कैसा है, और जो एक इम्पोर्टेंट है इमर्जिंग है मार्केट वो अफ्रीका की है कि अफ्रीका के अंदर इस्लामिक डेवलपमेंट का स्कोप क्या है, पर्टिकुलरली वहाँ पर माइक्रो फाइनेंस के हवाले से तकाफुल के हवाले से इस चीज़ को कैसे देखा जा सकता है। अभी जो एथिकल बैंकिंग एंड फाइनेंस है और रिस्पॉन्सिबल बैंकिंग है कि फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद आप जैसा कि मैंने शुरू में आपको बताया कि जो इस्लामिक बैंकिंग है उनके जो रूल्स एंड रेगुलेशन हैं दैट इज बेस्ड ऑन इस्लामिक इकोनॉमिक्स और इस्लामिक इकोनॉमिक्स बेस्ड ऑन कुरान और सुन्नत के ऊपर, जो हमारे एथिक्स हैं जो बिजनेस को करने के लिए उसका कैसे उसको जो इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस के अंदर उनका यूज़ किया जा सकता है सिस्टम की ओवरऑल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के लिए। बहुत सारे यहाँ पर फाइनेंस के और बैंकिंग के लोग बैठे हुए हैं वो ये जानते हैं कि जो 2007 और 2009 का फाइनेंशियल क्राइसिस थे जिसको हम लोग मॉर्गेज क्राइसिस भी कहते हैं, सब प्राइम क्राइसिस भी कहते हैं, जो जो यूएसए से इमर्ज हुआ उसकी एक द मेजर रीज़न, जब मैंने एक रिसर्च पेपर इसके ऊपर लिखा कि इसकी मेजर रीज़न जो फाइंड आउट की गई वो ये था कि लोग ग्रीड के लालच के ज़्यादा से ज़्यादा पैसा बनाया जाए जो डेरिवेटिव्स को यूज़ करते हुए, डेरिवेटिव्स जो एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिससे आप ऑप्टिमाइज अपने रिटर्न्स को करते हैं, इवन दो कि जो डेरिवेटिव्स हैं जैसा कि आप ऑलरेडी जानते हैं वो एक हेजिंग टूल है कि रिस्क को कम करने के लिए, लेकिन जब इंडस्ट्री ने वेस्ट ने कन्वेंशनल बैंकिंग ने डेरिवेटिव्स को एक टूल के तौर के ऊपर यूज़ किया ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाने के लिए तो और जो एथिक्स थे जो उसको पीछे छोड़ दिया तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस हमारे सामने हैं। एक नई फील्ड जिसके ऊपर हमारे इंस्टीट्यूशन ने अमाना इंस्टीट्यूट ऑफ इस्लामिक फाइनेंस एंड इकोनॉमिक्स ने काफ़ी काम किया है वो है फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी का, इस्लामिक फिनटेक, कि आप हो यू आर गोइंग टू इम्प्लीमेंट टेक्नोलॉजी इन इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस, और उसके अंदर जो फाइनेंशियल इंक्लूजन को जो जो लोग बैंकिंग सेक्टर को यूज़ नहीं कर रहे जो जो डिफरेंट एरियाज के अंदर हैं जहाँ पर बैंकिंग की एक्सेस नहीं है आप उनको टेक्नोलॉजी के लिए किस तरह लूप के अंदर लेके आ सकते हैं। तो जो यूज़ ऑफ फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी है इसके अंदर अभी काम शुरू हुआ है, मलेशिया के अंदर डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन हैं जो क्राउड फंडिंग प्रोवाइड कर रही हैं, जो पीयर टू पीयर लेंडिंग कर रही हैं, तो लेकिन पाकिस्तान के हवाले से अभी इसके ऊपर काम नहीं हुआ। जो यंग लोग हैं जो रिसर्चर्स हैं वो इसको चेक कर सकते हैं कि आया कि पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी को कैसे फर्दर यूज़ किया जा सकता है, क्योंकि रिसर्च ये शो करती है कि ओवरऑल मुस्लिम पॉपुलेशन में से 1.2 बिलियन मुसलमान अभी भी हैं जिनका कोई बैंक अकाउंट नहीं है, जो जिसे कहते हैं कि फाइनेंशियल सेक्टर से आउट हैं, उनको कैसे इंक्लूड किया जा सकता है। जैसा कि हमारे कंट्री के अंदर आप जानते हैं कि बहुत सारे लोग हैं वो अभी इस सोच में है आया कि इस्लामिक बैंकिंग यूज़ करनी चाहिए या कन्वेंशनल बैंकिंग के साथ रहना चाहिए, व्हाट इज़ द मेजर डिफरेंस बिटवीन देम, और
जब उनके डिफरेंसेस को या जो उनके कंसर्न्स हैं उनको एड्रेस प्रॉपर तरीके से किया जाए तो उनको भी इसके अंदर जो लेके आया जा सकता है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि 11 to 12% उसका शेयर है ऑलरेडी। माइक्रो तकाफुल के हवाले से ऑलरेडी बात हो चुकी है, क्राउड फंडिंग डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स हैं फाइनेंशियल वायबिलिटी के, उसको भी देखा जा सकता है। तो ये कुछ रिसर्च एरियाज हैं जो मैं सजेस्ट करना चाहूँगा जिसके ऊपर काम करने की अभी भी स्टिल ज़रूरत है। अब मैं अपने फोर्थ पार्ट की तरफ मूव करने लगा हूँ प्रेजेंटेशन के। फोर्थ पार्ट ये है कि व्हाट आर द स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज, कि आप कहाँ कहाँ जो रिसर्चर्स हैं, जो स्टूडेंट्स हैं पीएचडी के, एमफिल के, मास्टर्स के, वो स्कॉलरशिप फाइंड कर सकते हैं। इसके हवाले से स्कॉलरशिप तीन तरह के दिए जा सकते हैं या डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन एक्सटेंड करती हैं, जिसके अंदर बैचलर्स आ जाता है, मास्टर्स हैं और उसके बाद पीएचडी है। उसके अलावा और रिसर्च स्पेसिफिक रिसर्च ग्रांट्स दी जाती हैं। सबसे पहला इंटरनेशनल रिसर्च ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है जो मुख्तलिफ पीएचडी के लिए, मास्टर्स के लिए स्कॉलरशिप प्रोवाइड करता है और उसके अलावा रिसर्च ग्रांट प्रोवाइड करता है। अभी इस्लामिक डेवलपमेंट, ये जो ऑर्गेनाइजेशन है जिसको कॉमन लैंग्वेज के अंदर एआरटी भी कहा जाता है, ये इस्लामिक डेवलपमेंट का पार्ट है। इनकी जो अभी डेडलाइन थी रिसर्च ग्रांट के लिए, अगर आप एक रिसर्चर हैं, आपके पास एक इनोवेटिव आइडिया है, आप उसके ऊपर काम करना चाहते हैं, तो आप अपना रिसर्च प्रपोजल भेज सकते थे। उसकी जो लास्ट डेडलाइन थी वो 28 February थी जो अभी पिछले महीने गुजरी है। तो ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको आप एक्टिवली देख सकते हैं। उसके अलावा एशियन डेवलपमेंट बैंक है जो डिफरेंट पीएचडी प्रोग्राम्स के लिए स्कॉलरशिप ऑफर करता है, आपको असिस्टेंस देता है, चाहे आपका जो स्कॉलरशिप प्रोग्राम है वो इस्लामिक बैंकिंग में भी हो सकता है। अगर आप किसी यूनिवर्सिटी के अंदर इस्लामिक बैंकिंग या फाइनेंस या इकोनॉमिक्स या रिस्क शेयरिंग में आपको एडमिशन मिलता है जो आपका टॉपिक होता है, तो आप उसके से भी फाइनेंस ले सकते हैं। जो आपका फुली ट्यूशन फी, आपकी अकोमोडेशन, आपका ट्रेवल अलाउंस और बुक्स, ये सब चीज़ें कवर करता है। इसके हवाले से एक और ऑर्गेनाइजेशन है जिसको कहते हैं एक्सपोर्ट सेंटर फॉर इस्लामिक स्टडीज, जो एक्सपोर्ट यूनिवर्सिटी यूके के अंदर एस्टेब्लिश है। वो मुख्तलिफ स्कॉलरशिप प्रोवाइड करता है, उसकी ड्यूरेशन डिपेंड करती है, वो हर साल 5 स्कॉलरशिप प्रोवाइड करते हैं, तो आप उसको चीज़ को देख सकते हैं, इट्स गुड अपॉर्चुनिटी। एक और बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी दरहम यूनिवर्सिटी है यूके के अंदर, उनका एक कंप्लीट पैकेज है इस्लामिक बैंकिंग और इकोनॉमिक्स के हवाले से। वहाँ पर आपको अपना बैचलर्स भी कर सकते हैं, मास्टर्स भी, पीएचडी भी, उनका समर स्कूल भी होता है हर साल अगस्त के अंदर। तो वो आपको स्कॉलरशिप्स की डिफरेंट, अगर आप वहाँ पर एडमिशन क्यों कर लेते हैं डिपेंडिंग ऑन आपकी एकेडमिक परफॉर्मेंस के ऊपर, आया कि आप पार्शली स्कॉलरशिप के एंटाइटलमेंट आपको मिलती है या फुल आपको एंटाइटलमेंट मिलती है, तो इट वुड बी अ गुड अपॉर्चुनिटी। ये इंस्टीट्यूट मैंने बहुत विजिट किया हुआ है, वहाँ पर मैंने एक पेपर प्रेजेंट किया था, तो दे आर डूइंग वेरी गुड वर्क। उसके बाद अगर पाकिस्तान में बात की जाए तो हायर एजुकेशन कमीशन, अगर आप किसी भी बाहर जो आप, अगर आप फर्स्ट ऑफ ऑल आप हायर एजुकेशन कमीशन आपको स्कॉलरशिप प्रोवाइड करता है, उसकी एक साथ कंडीशन होती है कि आपने किसी फॉरेन कंट्री के अंदर किसी आपके रेलिवेंट फील्ड के अंदर आपने एडमिशन लेना है। अगर आप किसी भी दुनिया के कंट्री के अंदर जिनकी वो लिस्ट आपको प्रोवाइड करते हैं उनके अंदर आप किसी यूनिवर्सिटी के अंदर जो आपका डिसिप्लिन है वो इस्लामिक इकोनॉमिक्स है, तो दैट मीन्स कि आप वो भी स्कॉलरशिप की अपॉर्चुनिटी अवेल कर सकते हैं। आई नो पर्सनली सम पीपल दे आर यूजिंग दैट सॉर्ट ऑफ मेथड, तो हायर एजुकेशन कमीशन इज अ गुड अपॉर्चुनिटी। और जैसा कि प्रेजेंटेशन शुरू करने से पहले मैंने जिक्र किया था कि जो 3 सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है पाकिस्तान के अंदर, IBA कराची के अंदर है, पेशावर के अंदर और लाहौर के अंदर, वो भी मुख्तलिफ स्कॉलरशिप की अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करते हैं। तो आप अगर रिसर्च करना चाहते हैं तो आप उनको भी ज़रूर कंसल्ट कीजिएगा। अब मैं बात करता हूँ जर्मनी के स्पेसिफिक। मैंने आपको ये बताया था कि इंशाल्लाह मैं भी आपको शेयर करूँगा अपनी स्कॉलरशिप की स्टोरी। जर्मनी के अंदर जिस तरह आप जानते हैं कि ऐसा थोड़ा सा हार्ड कंट्री है, नॉन मुस्लिम है, मुसलमानों के साथ थोड़ा सा मतलब उनका एक अपने रूल्स हैं, रेगुलेशन हैं। गवर्नमेंट ने 2010 के अंदर ये डिसाइड किया जर्मन गवर्नमेंट ने कि हमने मुसलमानों को इंक्लूड करना है सोसाइटी के अंदर, उनको जानना है कि मुसलमानों के वैल्यूज़ क्या हैं, कैसे वो काम करते हैं और उनका जो मजहबी तरीके हैं वो क्या हैं। इसलिए उन्होंने 6 मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर इस्लामिक थियोलॉजी के सेंटर्स बनाए, उनको एक स्पेसिफिक 5 साल के लिए बजट दिया गया हर यूनिवर्सिटी को कि आप यहाँ पर बैचलर्स प्रोग्राम रन करें, मास्टर्स प्रोग्राम रन करें इन द एरिया ऑफ इस्लामिक थियोलॉजी, आप उसको इस्लामिक लॉ, बैचलर्स, मास्टर्स, पीएचडी प्रोग्राम आप रन करें।
उसके हवाले से छः सेंटर्स के अंदर आप वो सारे PhD भी ऑफर कर रहे हैं। आप वहाँ पर अगर आप अप्लाई करते हैं, आप इजीली उसको गूगल कर सकते हैं, आप वहाँ पर अगर वाइन सर्च करते हैं तो आपको अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं। आप वहाँ पर अप्लाई करें, वो स्कॉलरशिप डायरेक्टली आपको एट द टाइम ऑफ एप्लीकेशन नहीं मिलेंगे। माइट भी उसमें से कुछ यूनिवर्सिटीज हैं, लेकिन जो वहाँ पर जब आप एक दफ़ा जाते हैं तो आफ्टर 6 मंथ जब आप सेटल डाउन हो जाएँ तो आपका सुपरवाइजर एक एप्लीकेशन यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन को मूव करता है। जो थर्ड पार्टी ऑर्गेनाइजेशन हैं वो आपको स्कॉलरशिप प्रोवाइड करते हैं। तो मुझे यूनिवर्सिटी ऑफ टूबिंगन है जो स्टुटगार्ट के पास है, ये QS रैंकिंग के टॉप 300 यूनिवर्सिटीज के अंदर आती है। वहाँ पर इस्लामिक फाइनेंस के अंदर मेरा PhD प्रोग्राम था, तो मेरे सुपरवाइजर ने मेरी एप्लीकेशन मूव की और मुझे उन्होंने स्कॉलरशिप दिया। तो दिस इज वन अपॉर्चुनिटी, और ये डिपेंड करता है कि 1 से 3 साल तक आपको मिल सकता है। इसके अलावा एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है DAAD.DE। ये एक जर्मन ऑर्गेनाइजेशन है, हायर एजुकेशन कमीशन की तरह की है। वो अपने मुल्क के अंदर रिसर्च को, टेक्नोलॉजी को, फाइनेंशियल इनोवेशन को फोस्टर करते हैं। तो उनकी वेबसाइट के ऊपर आप बहुत सारी देयर आर मोर देन 10,000 स्कॉलरशिप और स्टडी प्रोग्राम्स अवेलेबल। आप उसके अंदर जाके फिल्टर कर सकते हैं, अपनी जो डिसिप्लिन चूज कर सकते हैं। मलेशिया के अंदर INSEAF जो ग्लोबल यूनिवर्सिटी ऑफ इस्लामिक फाइनेंस भी कहलाती है, वो मुफ्त स्कॉलरशिप प्रोवाइड करती हैं। आप उनको विजिट कर सकते हैं। फिर वहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन, उसी बिल्डिंग के अंदर एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम ISRA है, इंटरनेशनल शरिया रिसर्च अकेडमी फॉर इस्लामिक फाइनेंस। माशाल्लाह वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और मुख्तलिफ अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रहे हैं। और मैं तो आपको ये सजेस्ट करूँगा कि अगर आपने स्कॉलरशिप फाइंड करना है तो पहले आप INSEAF को देखें, ISRA को देखें। इस तरह के जो ऑर्गेनाइजेशन हैं आपको बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं। अब मैं लास्ट पार्ट ऑफ अपनी प्रेजेंटेशन आता हूँ, क्योंकि मुझे ऑलरेडी इन्फॉर्म कर दिया गया कि प्रेजेंटेशन को पावर पॉइंट के बगैर ही ख़त्म कर दो। मेरे लिए भी ये बड़ी अच्छी लर्निंग है कि बाद में जब आपके पास पावर पॉइंट होता है तो आप इतने फ्लेक्सिबल नहीं होते। तो आज मेरे लिए एक लर्निंग अपॉर्चुनिटी थी। इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस के अंदर कैरियर अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं, क्योंकि जब हम लोग सब इतनी मेहनत करते हैं तो उसके लिए रिवॉर्ड क्या है हमारे पास। इसके अंदर मैं आपको 3-4 एरिया हाईलाइट करूँगा, जिसके अंदर पहला एडवाइजरी एंड कंसल्टेंसी है कि आप अपनी मास्टर्स या PhD या बैचलर्स करने के बाद एडवाइजरी एंड कंसल्टिंग बिजनेस के अंदर ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके अंदर बहुत सारे सब सेक्टर्स हैं। इस्लामिक बैंकिंग है, वेल्थ मैनेजमेंट है, उसके अंदर इंश्योरेंस है, और उसके अंदर सुपरवाइजरी एंड रेगुलेटरी बॉडीज हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपको बहुत सारे मेरे कोलीग्स हैं वो डिफरेंट इस्लामिक बैंक के जो सेंट्रल बैंक हैं उनके अंदर काम कर रहे हैं, तो वहाँ पर बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं। और आजकल क्योंकि इस्लामिक बैंकिंग के प्रोफेशनल, क्वालिफाइड प्रोफेशनल्स की जो डिमांड है, तो दिस कुड बी अ गुड अपॉर्चुनिटी। अगर आप प्योरली बैंकिंग सेक्टर को देखना चाहते हैं तो इस्लामिक बैंकिंग के बाद आप पाकिस्तान के अंदर जो हमारे शेड्यूल्ड बैंक इस्लामिक बैंक हैं आप उनके अंदर काम कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जूनियर स्टाफ की पोस्ट होती हैं, मैनेजर्स हैं उसके अंदर, सीनियर मैनेजर्स हैं, फिर उसके अंदर वो कुछ कैटेगरीज आ जाती हैं, पर्सनल फाइनेंस है, कॉर्पोरेट फाइनेंस है, इन्वेस्टमेंट है। मीनवाइल मैं आपको ये बताता चलूँ कि आपको एक एक इवेल्यूएशन फॉर्म दिया जा रहा है। काइंडली आप यहाँ पर आए, तशरीफ लेके आए, मुझे बड़ी खुशी हुई। सिर्फ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस इवेल्यूएशन फॉर्म को फिल कीजिएगा, इट विल जस्ट टेक आपका 1 मिनट। इसके अंदर फॉर्म के अंदर क्या है कि जो बंदा आपके सामने ट्रेनर खड़ा हुआ है या जो प्रेजेंट कर रहा है, उसकी इवेल्यूएशन की जाए कि आया कि उसने प्रेजेंट कैसा किया, आपको कुछ नॉलेज दिया या नहीं, उसके अंदर उसके प्लस पॉइंट्स क्या थे, नेगेटिव पॉइंट्स क्या थे, कि आप कुछ सजेशन दे सकते हैं। क्योंकि हमारी ये ऑर्गेनाइजेशन का रूल है, चाहे उसका CEO हो, हम उसकी इवेल्यूएशन करते हैं, उसके बाद में देखा जाता है कि व्हाट आर द प्रॉब्लम। ऑब्वियसली उसके अंदर एक प्रॉब्लम आज का पावर पॉइंट होगा। ओके, इसके बाद अगर हम एकेडेमिक का देखा जाए तो एकेडेमिक्स के अंदर बहुत प्रॉमिसिंग अपॉर्चुनिटीज हैं, पाकिस्तान के अंदर भी और पाकिस्तान से बाहर भी, जिसके अंदर आप एज अ रिसर्चर काम कर सकते हैं, उसके अंदर एज अ लेक्चरर आप काम कर सकते हैं, फिर उसके अंदर प्रोफेसर्स की। मैं अभी एक ऑर्गेनाइजेशन को मिलने गया पाकिस्तान के अंदर ही, लाहौर के अंदर ही, कुछ दिन पहले मेरी मीटिंग थी। तो वो एक क्वालिफाइड प्रोफेसर ढूंढ रहे हैं या असिस्टेंट प्रोफेसर इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस के अंदर। तो उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट की कि अगर आप किसी को जानते हैं जो अच्छा काम कर सके, अगर आप में से कोई है, मैं ऑर्गेनाइजेशन का नाम डिस्क्लोज नहीं करूँगा, आप हमारी वेबसाइट के ऊपर जाएँ, वहाँ पर हमारा ईमेल है info@amanaiit.com। आप अपनी
अच्छी सी सीवी प्रेजेंट करें, वो सीवी हम उनको फॉरवर्ड कर देंगे। अगर आप उसके अंदर उनकी रिक्वायरमेंट्स को मीट करते हुए तो वो आपसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर लेंगे, अदरवाइज आपसे कॉन्टैक्ट नहीं करेंगे। तो काइंडली आप हमें ईमेल बार बार ना कीजिएगा कि क्या स्टेटस है। हम लोग जस्ट हमारा, क्योंकि वो लोग एडवर्टाइज नहीं कर रहे हैं, उन्होंने हमें रिक्वेस्ट की तो आप हमें सीवी अपनी भेज सकते हैं, हम लोग फॉरवर्ड कर देंगे। अगर वो बाकी जो कॉन्टैक्ट है वो खुद उनके ऊपर है, उसके अंदर जस्ट हम लोग एक इंटरमीडिएट का रोल अदा कर रहे हैं। ये था मेरी आज प्रेजेंटेशन का मकसद। उसके अंदर मेरी प्रेजेंटेशन जो मैंने प्लान की हुई थी उसके अंदर 5 उसके कंपोनेंट्स थे कि इस्लामिक बैंकारी क्या है, उसके अंदर रिसर्च क्या है, कौन कौन से रिसर्च के एरियाज हैं इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस के अंदर, उसके अंदर स्कॉलरशिप्स की अपॉर्चुनिटीज क्या क्या हैं, और आप अपनी स्टडीज के बाद कैरियर के अंदर कहाँ कहाँ आप उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। दैट वॉज माई प्रेजेंटेशन। अब जस्ट शॉर्टली मैं आपको अपनी ऑर्गेनाइजेशन का बता देता हूँ कि अमाना इंस्टीट्यूट ऑफ इस्लामिक फाइनेंस एंड इकोनॉमिक्स, इट इज़ बेस्ड इन जर्मनी एंड वी आर ऑल्सो रजिस्टर्ड इन पाकिस्तान। और हम लोग वी प्रोवाइड एजुकेशन, कैपेसिटी बिल्डिंग, रिसर्च, ट्रेनिंग, ऑनलाइन स्टडी प्रोग्राम्स हम लोग प्रोवाइड करते हैं। और अगर आप में से कोई अपनी स्टडीज़ के बाद या ड्यूरिंग स्टडीज आप में 3 स्किल्स हैं तो आप उसको हमारी ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन कर सकते हैं। वी आर ऑलवेज सीकिंग गुड पीपल, यू आर ऑल गुड, लेकिन हम लोग प्रोफेशनली कह रहे हैं कि जो कैलिबर को सूट करते हैं 3 उसके अंदर क्वालिटीज हम लोगों को चाहिए होती हैं, जिसके अंदर प्रोएक्टिवनेस हो कि आप प्रोएक्टिवली काम कर सकें, प्रोफेशनली आप साउंड हो और आप विलिंग टू लर्न। अगर आपको नहीं पता इस्लामिक बैंकिंग का, नो प्रॉब्लम, हम लोग आपको इंशाल्लाह एक दूसरे से सीख लेंगे, लेकिन उसके अंदर प्रोएक्टिवनेस हो। तो मैं क्योंकि मुझे मिनहाज के बारे में मुझे ये बताया गया है और मेरी असेसमेंट है कि यहाँ के जो स्टूडेंट्स हैं या जो यहाँ का ट्रेनिंग लेके जाते हैं और मेरा कुछ लोगों से तल्लुक भी है, वो माशाल्लाह पर्सनली प्रोफेशनली बहुत ज़्यादा साउंड होते हैं। तो हमारी ख्वाहिश होगी कि इंशाल्लाह हम लोग फ्यूचर के अंदर जब भी हमारे पास एक अपॉर्चुनिटी हो, हम यहाँ से अपने जो नए टीम वर्क है उसको, टीम मेम्बर हैं उनको इंडक्ट करें, तो आप हमारी वेबसाइट के अंदर जाके अप्लाई कर सकते हैं। That was the part of overall part of my presentation. अगर आपको questions kindly हैं तो मुझे अम्मार साहब ने कहा है कि maximum हमारे पास 3 मिनट हैं, तो उसके बाद हमारे पास informal time होगा बात करने का, तो informally आप कर सकते हैं, क्योंकि एक यहाँ पर जो मेहमान हैं उनका भी time कीमती है, तो kindly आप 3 questions कर सकते हैं, बिल्कुल शरीयत के मुताबिक हैं, इस्लामिक rules and regulations के मुताबिक काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। इसका इट्स अ डिबेटेबल टॉपिक, मैं आपको अपना पर्सनल व्यू दूंगा, लेकिन हम इसके ऊपर डिबेट नहीं करेंगे, क्योंकि मेरे बहुत सारे दोस्त हैं, कोलीग्स हैं जो इस्लामिक बैंक के अंदर काम कर रहे हैं। माय पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि देखें, हम लोग पहले बहुत अच्छा अंग्रेज़ों के गुलाम रहे, हमारा जो लॉ सिस्टम था, ये जो हमारा सोसाइटी ओवरऑल स्ट्रक्चर था, वो उनकी इन्फ्लुएंस था। अब फिर हमने आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को लिबरेट करवाया, उसके अंदर हमने अपने रूल्स को आहिस्ता आहिस्ता सेटल डाउन किया, फिर जो हमारा ओवरऑल इकोनॉमिक या बैंकिंग स्ट्रक्चर था वो वेस्ट के रूल्स एंड रेगुलेशंस के था, क्योंकि उन्होंने सारी चीज़ों को किया। अब थोड़ा सा हमें टाइम लगेगा कि आया कि जो से कहते हैं कि ट्रू क्या चीज़ है, मतलब बिल्कुल एग्जैक्ट हम लोग फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो दिस इज जस्ट अ बिगिनिंग, और इसके अंदर आहिस्ता आहिस्ता इट विल टेक सम टाइम, हम लोग ज़्यादा आपका टाइम नहीं ले रहे गए, बाकी 2 मिनट रह गए, तो सर इट विल सर टेक सम टाइम, वी शुड गिव सम टाइम, और चीज़ें इंशाल्लाह बोल होंगी। देर आर मेनी गुड पीपल, देर आर मेनी गुड बैंक, दे आर वर्किंग ऑन इट, तो माय पर्सनल फीलिंग इज थिंग्स विल बी मच बेटर इन कमिंग ईयर। थैंक यू फॉर इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। हो रहा है या नहीं हो रहा? सर दे आर डूइंग गुड वर्क, और लेट्स बी वेरी क्लियर सो फार। जी जी, हाँ जी सर, मैंने आपको और किया है ट्रस्ट की डेफिनेशन कहीं आ गई है, दैट इज सो। जी जी, उसकी डेफिनेशन मतलब ये इवॉल्व कर सकते सर। देखें, एक पहले एक क्वेश्चन राइज होता है, उसके ऊपर बहस होती है, फिर आगे उसकी चीज़ है। क्वेश्चन पहले दिन से है जी, चीज़ें इंशाल्लाह आई होप के इम्प्रूव होंगी, लोग इसके ऊपर काम कर रहे हैं, हमारा स्टेट बैंक काम कर रहा है, दुनिया के अंदर काम हो रहा है, तो होपफुल कि हमारे जो कमिंग ईयर्स हैं इट विल बी। मैंने जैसा कि आपको पहले कहा कि जो पार्टिसिपेटरी मोड ऑफ फाइनेंसिंग है उसको फुली अप्लाई नहीं किया जा सकता, देयर आर रीजन, वो मैं अभी आपको, क्योंकि टाइम मैंने शॉर्ट कर दिया, मैं आपको रीजन लिस्ट और नहीं कर सकता। मैंने पर्सनली उसके अंदर रिसर्च की, आया कि जो बेसिक्स है बैंकिंग की, जो
जैसे कहते हैं पार्टिसिपेटरी मोड मुशारका है मुजारबा है वो क्यों नहीं इम्प्लीमेंट किया जा रहा है उसकी रीजन है वो बैंक अपनी जगह के ऊपर ठीक है एंड कंज्यूमर अपनी जगह के ऊपर ठीक है जो शरीयत स्कॉलर्स हैं जो ट्रू शरीयत स्कॉलर्स हैं वो अपनी जगह के ऊपर ठीक है तो थैंक यू वेरी मच इट्स अ गुड क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन फ्रॉम द लेडीज साइड आई वुड लाइक टू गिव अपॉर्चुनिटी टू द लेडीज एज वेल जी सर स्टेट लाइट इंश्योरेंस तकाफुल देखें आज आप ऐसे टॉपिक को टच कर रहे हैं जो मुफ्ती साहब यहाँ पे हैं हाँ जी यहाँ पर मुझे आपके डिप्टी डायरेक्टर साहब ने अर्ज किया है कि ये क्वेश्चन जो मुफ्ती साहब यहाँ पर हमारे पास हैं वो आपको फतवा इसके ऊपर देंगे लेकिन इन शॉर्ट मैं ये कहूँगा कि जैसे कहते हैं आप फतवा के लिए क्योंकि आपने अब कहा है यस या नो के अंदर जवाब दिया जाए बहस की इसके अंदर या इसके अंदर आर्गूमेंट की या आंसर की गुंजाइश नहीं है तो मेरा ख्याल है कि मैं डिप्टी डायरेक्टर साहब की बात को इंडोर्स करूँगा कि आप उनसे रब्ता करें जरा क्योंकि आई एम नॉट अ मुफ्ती इवन दो कि आई एम क्वालिफाइड टू गिव दिस आंसर लेकिन इस चीज़ को थोड़ा सा हम स्ट्रोक करते हैं सो आई वुड लाइक टू हैव अ क्वेश्चन फ्रॉम द लेडी साइड लास्ट क्वेश्चन फ्रॉम द लेडी साइड नो ओके सो थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग ओवर हियर इट वॉज अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी फॉर मी टू कम अलॉन्ग द जर्नी एंड टू बी हियर एट मिनहाज One of the prestigious institutions in Pakistan, and I have witnessed the facilities and how the teachers and academic staff is doing great work. So please have a big hand for the administration for putting all this show together here. Thank you very much. It was Mr. Muhammad Ishfaq, CEO, Amana Institute of Islamic Finance and Economics, giving a very informative presentation. Please give him a huge round of applause. Now moving forward, I request the chief guest of the event, Professor Dr. Aslam Ghori, the Vice Chancellor of Minhaj University. Please welcome Professor Dr. Aslam Ghori. Dr. Muhammad Ishfaq from Amana Institute, Germany. Mr. Harmonium in charge ICRI University ICRI Lieutenant Colonel Muhammad Ahmed Registrar Minhaj University Malik Muhammad Yusuf Head of Department English Department My dear colleagues and students I welcome the Mr. Ishfaq to visit our university with a warm heart on your part as well as on my part. He gave a little brief about the working of Amana at Germany and little bit information about the German livings and approach how to get admissions in different universities to study the Islamic banking or Islamic economic system. Very closely. The word here came under discussion. That was the research. The word research consists on two parts. One is and the other is search. First comes search. Whenever you start, you make a certain hypothesis in your mind and then start working. You conclude some results from that observation and you lay down. You go away. The other person comes in and he starts
recasting your ideas, and that is known as the research. No doubt, 1500 years, Prophet, peace be upon him, for certain rules for living of the Islamic Muslims. Later on, with the deterioration, some changes came in. And we were under the control of other countries. They put down their own laws and rules and regulations. We are still observing, no doubt. But recasting of our own system, Muslim system, is a great effort that we are reviving again. So we should appreciate the endeavors made by our scholars, religious scholars, and we are also a part of it. No doubt, yet we have not achieved our final goal, but we are near to it. Hopefully, we will come back to our own system, in which, जिसे हम कहते हैं, जो पहले ये फॉर्म आई थी, नफा नुकसान, वो भी एक और था, sharing in the business. और यही एक इस्लामिक फर्स्ट अप्रोच थी कि बिजनेस के अंदर जब आप आए तजारत के लिए जब मदीना से लोग शाम जाते थे तो वह नफा नुकसान की बेस अगर फायदा हो गया नफा हो गया शेयर कर दिया नुकसान हो गया शेयर कर दिया लेकिन जो करंट सिस्टम है उसमें उन्होंने वो ये नहीं कहते वो कहते हैं आप 18% हमें लोन दें इंटरेस्ट दें चाहे आपको नफा है चाहे आपको नुकसान दिस इज मेजर डिफरेंस फिर हम लोगों ने ये जो अभी मुख्तलिफ बैंक्स चल रहे हैं उसके अंदर भी कुछ डिफरेंट अप्रोचेस हैं जो वेस्टर्न अप्रोचेस जो हैं उनको डिक्रीज करने के लिए जो भी मीयर्स दिए जा रहे हैं इन दी व्यू ऑफ इस्लाम वो अच्छे स्टेप्स हैं जैसे जैसे ये काम बढ़ता जाएगा होपफुली हम अपनी गोल तक आ जाएंगे मैं यहाँ आपका तौर करा दूँ कि इकली जो है मिनहाज यूनिवर्सिटी के अंदर इसका फुल नेम है इंटरनेशनल सेंटर सेंटर ऑफ रिसर्च इन इस्लामिक इकोनॉमिक्स बेसिकली ये तकरीबन डॉक्टर हुसैन महीउद्दीन साहब का आइडिया था कि 2014 में ये इम्प्लीमेंटेशन हुई और अमार साहब इसको मैनेज कर रहे हैं आपके कोई बेसिक प्रॉब्लम्स हों तो आप अमार साहब से और उधर वो मुफ्ती साहब मुफ्ती फाहद साहब इनसे कांटेक्ट करें ये वो जो क्वेश्चन था स्टेट लाइफ का Well, hopefully they will give you the proper answer.
आप सबका और खासकर डॉक्टर मोहम्मद शफाक साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप यहाँ तशरीफ लाए हैं। आपका अपना कीमती वक्त आपने गुजारा है, कुछ इंफॉर्मेशन आपको मिली हैं, कुछ थ्रस्ट स्टिल एग्जिस्ट करती है आपके पास। इंटरनेट के ऊपर इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग एजुकेशन एग्जिस्टिंग इन जर्मनी आर अंडर द हेडिंग यूनिवर्सिटीज इन द यूनिवर्सिटीज, वहाँ फीड करें, आपको मुख्तलिफ मिल जाएंगे नाम और उन नाम्स के तहत आप फर्दर जो रिक्वायरमेंट आपकी है वो फीड करें गूगल के अंदर, तो वहाँ से आपको फर्दर इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि कितने परसेंट स्कॉलरशिप मिलते हैं, स्कॉलरशिप्स इसकी कंडीशंस उनकी क्या हैं। मैं मोहम्मद अशफाक साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने बेसिक इन्फॉर्मेशन स्कॉलरशिप्स के लिए दी और आपको उसके लिए ऊपर गाइडेंस दी। आप मज़ीद अगर इन्फॉर्मेशन लेते हैं जो मैंने आपको बताया है वो तरीका अख्तियार कर लें। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान HEC PhD के लिए इस वक्त तकरीबन 4000 स्कॉलरशिप टू डिफरेंट फील्ड्स दे रही है और उसके अंदर उनकी भी टर्म्स एंड कंडीशन हैं। आप डॉन या यंग उसके अंदर की एडवर्टाइजमेंट आती हैं, उसको गौर से देखें और अप्लाई करें। लेकिन HEC के लिए जो फर्स्ट कंडीशन ये है कि आपको किसी यूनिवर्सिटी के अंदर रजिस्टर्ड होना होगा और ट्यूशन्स जो है वो आपने अपनी पे कर रहे हैं कि बाकी एक्सपेंडिचर HEC देगी। तो ये छोटी छोटी इंफॉर्मेशन के साथ मैं आपका सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और उम्मीद रखता हूँ कि आप मीनार यूनिवर्सिटी के साथ अपना ताल्लुक रखेंगे। अब साइड दैट ये बोर्ड पे दो तीन नाम लिखे हुए हैं, इतनी का ताल्लुक रहा उत्साह में देन दिस यू नो डूइंग द कोलैबोरेशन इंटरनेशनल सेंटर ऑफ एक्सीलेंस, जैसे सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की बात हुई, ये भी एक यहाँ हमारा रिसर्च सेंटर समझ लें। इसमें डिफरेंट शॉर्ट कोर्सेज हैं और इस वक्त हमारे जो फर्स्ट टाइम एक कोर्स लॉन्च होने जा रहा है, आई थिंक प्रॉब्ली द फर्स्ट वन द पाकिस्तान हलाल फूड स्टडी स्टेशन, 5 मंथ्स का ये कोर्स है। इसमें मुफ्ती फाज साहब इसको कंडक्ट करेंगे विद द वेरियस नंबर ऑफ द पीपल और प्रोफाइल के साथ और बहुत सारे सेमिनार इसमें कंडक्ट किए जाते हैं। तो डोंट टेक यू मच टाइम एंड आई रिक्वेस्ट मिस्टर मामूनम टू कम ओवर हियर एंड फोल्ड अप द सेशन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वक्त बहुत कम है तो इसको वाइंड अप करते हैं। सबसे पहले इंटरनेशनल सेंटर ऑफ रिसर्च इन इस्लामिक इकनॉमिक्स की तरफ से CEO अमाना इंस्टीट्यूट ऑफ इस्लामिक फाइनेंस एंड इकनॉमिक्स मोहतरम मोहम्मद अशफाक साहब का शुक्रिया अदा करते हैं। और आज का जो प्रोग्राम है, ये जो वर्कशॉप है, इसको जॉइंटली ऑर्गेनाइज़ किया अमाना और इकरी ने इन द कोलेब्रेशन विद इंटरनेशनल सेंटर ऑफ एक्सीलेंस। तो मैं खसूसी तौर पे डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन मोहतरम कर्नल मुबशर साहब का, उनकी सारी टीम का, आईएसकी इंटायर टीम का, मोहतरम फरम शहजाद साहब का और जितने लोगों ने आज के वर्कशॉप के लिए अपना रोल प्ले किया उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। आखिर पे जो एक बात बड़ी ज़रूरी है जो VC साहब ने भी फरमाया, जैसा कि मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जब बात होती है किसी भी डिसिप्लिन की तो वहाँ पर ये बात होती है कि इसमें रिसर्च होनी चाहिए, रिसर्च के लिए मोटिवेशन भी दी जाती है और उसके बाद रिसर्च के लिए एरियाज़ भी बताए जाते हैं, रिसर्च के लिए कहा भी जाता है, मगर ये क्रेडिट जाता है मोहतरम डॉक्टर असलम गौरी साहब को, वाइस चांसलर मिनार यूनिवर्सिटी लाहौर और डॉक्टर हुसैन मोहिउद्दीन कादरी साहब को, डिप्टी चेयरमैन बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के, जहाँ पर हमने स्कूल ऑफ इस्लामिक इकनॉमिक्स बिजनेस एंड फाइनेंस शुरू किया तो साइमल्टेनियसली उसके पैरेलली हमने इंटरनेशनल सेंटर ऑफ रिसर्च इन इस्लामिक इकनॉमिक्स भी शुरू किया।
और उसके साथ अभी कमिंग ईयर में इंशाल्लाह आप देखेंगे कि इसका जो फुली रिसर्च सेंटर है वो उसकी कंस्ट्रक्शन नियर टू एंड है. उसके साथ हमारी जो फैकल्टी है उसकी लाइब्रेरी भी मौजूद है. तो विद द पैसेज ऑफ टाइम इंशाल्लाह मज़ीद जो रिसर्च के हवाले से और ट्रेनिंग जो हैं उसके हवाले से वर्कशॉप्स आएंगी. आखिरी बात जो है वो ये है कि जो अशफाक साहब जिसके हवाले से बात कर रहे थे, 40 साल से ज़ायद इस इंडस्ट्री को हो गए हैं, इस्लामिक इकनॉमिक्स एंड फाइनेंस को, मगर अभी ये वाहिद वो इंडस्ट्री है, वो फील्ड है एकेडमिक्स की भी अगर हम बात करें कि जिसमें अभी सेचुरेशन नहीं हुई. अगर हमारे शरिया स्कॉलर्स इसके अंदर इसकी इसको लीगलाइज करने के लिए उनका रोल है, तो हमारे जो इकोनॉमिस्ट हैं वो इसकी इकनॉमिक इंटरप्रिटेशन के ऊपर काम कर रहे हैं, जो हमारे फाइनेंस के लोग हैं वो इसकी फाइनेंस वाली साइड को देख रहे हैं. और इसी तरीके से अगर देखा जाए तो यूनिवर्सिटीज़ यहाँ पे अपना यहाँ पे रोल प्ले कर रही हैं. मैं अमारना के जो CEO हैं इनसे ये ज़रूर कहूँगा कि किसी फोरम पे जब भी बात हो तो अगर हम इंडस्ट्री को मज़ीद आगे उसको बूस्ट करना चाहते हैं तो एकेडेमिया और जो हमारे रिसर्च स्कॉलर्स हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं इंशाल्लाह. अगर इनको जितना सपोर्ट किया गया, जैसे मलेशिया में इस्लामिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस ने काम किया इस्लामिक फाइनेंस की बेहतरी के लिए, तो इंशाल्लाह मिनहा यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट्स भी आप देखेंगे कि उसी हवाले से काम करेंगे. तो वो हर एक को गुर्बत का रोना रोने से बेहतर है. और सूद की जो बात हम करते हैं उसका एक ही है कि हर एक को अपना अपना किरदार अदा करे, वो जिस भी कैपेसिटी में कर सकता है. वो कदील शिफाई ने कहा था कि सिकवाए जुल्मत सब शे तो कहीं बेहतर था, अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाते. बहुत शुक्रिया. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب المرز وقنا عذاب الصقر وقنا حساب الدين وقنا حساب الميزان لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وصلى الله تعالى على حبيبه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.